प्राइवेट 4 व्हीलर गाड़ी में पुलिस का सायरन लगाते हुए सड़क पर तलाशी मुहिम में मसरूफ पुलिस से बचने की कोशिश करने वाले 2 नौजवानों को पकड़ लिया गया। यह वाकया कल शब शहर हैदराबाद के गोलकुंडा के करीब पेश आया। तफसीलात के मुताबिक एक शख्स जिसने अपनी गाड़ी में पुलिस का सायरन लगाया था, गाड़ी में अपने साथी के साथ जा रहा था। इसी दौरान गोलकुंडा इलाके में रात में तलाशी मुहिम में मसरूफ पुलिस ने उसको गाड़ी रोकने की हिदायत दी, तहम उसने पुलिस की हिदायत को नजरअंदाज करते हुए फरार होने की कोशिश की। पुलिस ने उसका ताक़ुब करते हुए उसको पकड़ लिया। उस नौजवान पर पुलिस ने लाठी का इस्तेमाल किया।